सभी भाइयों को। तो यार मेरे दिन की शुरुआत हो चुकी है, तो चलो दिखाता हूँ। अपने सारे कबूतर तो खैर खा पी चुके हैं। एक ये बैठी जंगली सिया जो कि अब परदार हो चुकी है और उड़ रही है। और ये मकोआ जो कि अभी हाल ही में पकड़ा था। तो यार एक और मेरे पास बहुत एंटीक पीस है, ये रहे। आय हाय हाय। तो यार कमेंट सेक्शन में बताना इनको क्या बोलते हैं, मुझे पता है, मैं अगली वीडियो में बताऊंगा इनको। और ये देखो।